व्हाट इज अप। तो आज बहुत दिन बाद अपन ने चालू किया, तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ खांसी का एक कितना अच्छा उपाय है जो लोग फॉलो नहीं करता। लोग मेडिकल चले जाते, खांसी की दवाई दे दो, ये दे दो, वो दे दो, फलना ढींका, रात के 2-3 बजे तक। तो आइए मैं बताता हूँ क्या करना चाहिए। ये मैंने पानी लिया, इसे कुछ अदरक के टुकड़े डाले, और ज़्यादा कड़वा आपको नहीं पीना है तो आप चीनी या शहद डाल दें और उसको थोड़ा फुला दें। अरे रे देखिए पुलाव बना ले, वीडियो है बिरयानी वाला जो तुमको खाने का। नाइस नाइस। हम पी रहे पानी गर्म करके सुबह सुबह। लीजिए पीजिए, ठंडा करके लाए, कटोरा में डाल करके ठंडा के पीजिए। पूरा आपका वो कफ है ना, कफ वो पूरा ढीला हो जाएगा। जो सांस ने लेने में अटक रहा ना, पूरा ढीला हो जाएगा। हे कुड़ी, अब मेरे साथ सोने आए क्या तू? आजा फिर बेड पे आजा, अपन बेड पे है तो बेड ने पहले ही हक दी। पंख मोड़ ना, पंख मोड़ उसका। से नहीं। अब बोलो दिक्कत क्या है भाई तुमको? अरे काटेगा नहीं। अरे इसका पैर से सांस लगा, क्या दिक्कत है बाबू? धक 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 फ्लोर लगा। हाँ क्या दिक्कत है बोल, क्या दिक्कत है ले? तो बेड ने बोला रहा था अच्छा तो नहीं आया। hey guys, तो वीडियो मेरे ख़त्म हो गया। ब्लॉग तो बहुत छोटा था, इसे मैंने उतना कुछ नहीं बताया, पर ये मैंने ऐसे ट्राई किया था। और अगर मेरे को भी लगता है मेरे को कंटिन्यू रहना चाहिए, और मैं डेली ब्लॉग अभी डालूंगा। डेली तो नहीं, हफ्ते में तो ब्लॉग डालूंगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और इस वीडियो को थोड़ा रिस्पॉन्स दे दो कि मेरा आगे ब्लॉग करने का मन करे। थोड़ा यार तुम लोग को मोटिवेशन मेरे को चाहिए। मैं अच्छा काम करता हूँ, आप लोग मोटिवेट करोगे तो फायदा तुम्हारा ही है। करके देखो एक बार।